वेरी गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू आवर न्यू वीडियो। टुडे वी विल बी डिस्कसिंग अबाउट स्कैटरिंग ऑफ लाइट, राइट। स्कैटरिंग ऑफ लाइट, सो व्हाट डू यू मीन बाय एक्चुअली स्कैटरिंग ऑफ लाइट, राइट। स्कैटरिंग ऑफ लाइट मीन्स टू थ्रो राइट इन लाइट इन वेरियस रैंडम डिरेक्शन, राइट। स्कैटरिंग ऑफ लाइट का मीनिंग क्या है? टू थ्रो light in various random direction, as you can see on the screen there is an image for you, right? In that image I have shown you that when the sunlight incident or enters the atmosphere of the earth, the atom and molecules of different gases present in the atmosphere absorb this light, right? Then these atoms and molecules of the gas re-emit light in all directions. You can see that there is a direction of incident light there, and when it incident upon the atmospheric molecules or atmospheric particles, right, what happens? These particles redirect the light into various directions, or we can say that they throw the light in various random direction. That phenomenon is called as scattering of light, right? So these atoms and molecules of the gas re-emit light in all directions. This process is known as scattering of light, right? So now we'll discuss about a special effect of scattering of light, that is called Tyndall effect, right? The phenomenon of scattering of light by dust, the phenomenon of scattering of light by dust, smoke and tiny water particles or water droplets suspended in air is known as Tyndall effect, right? Sorry, that is wrong. Tyndall effect, right? So you can have a precious knowledge about the Tyndall effect by seeing the or observing the images I have given to you. You can see that there is a Tyndall effect or scattering of light, which is a special case. Tyndall effect, the Tyndall effect in case of when a beam of sunlight enters a dusty room through a window, then path becomes visible to us. You can see in the figure that there is a room provided in the figure, right, or image, and you can see the sun rays are passing through the windows, right? And when they pass through the windows, what happens? The dusty room, which has so many dust particles in the atmosphere, right, they scatters the sunlight, and the beam of sunlight entering in a dusty room is clearly visible to us, right? This is because the tiny dust particles present in the air of room scatter the beam of light all around the room, right? So you can see that this is an example of Tyndall effect in case of, this is a common example you can see in the day-to-day life or daily life, when the sun is rising or when the sun going towards the west to be setting, right? So you can see this type of effect you generally observe, right? And another example, that when the sunlight comes down through the clouds, right, when the sunlight comes down through the cloud, then you can also observe that type of phenomenon. I am giving you the picture, you can get knowledge about that, right? And another example is the Tyndall effect, when sunlight passes through a canopy of a dense forest, right, tiny water droplets in the mist scatter the light, right? In the dense forest, the tiny particles are there in the mist, right? These tiny water droplets help the scattering of light. So we can see this type of phenomenon, which is called Tyndall effect. You can see the image and have an idea, right?
So in this case, the blue color of light having shorter wavelength is scattered much more than the red color having longer wavelength, right? यहाँ पर जो scattering हो रहा है बच्चों, यहाँ पर हमेशा ध्यान देने की जरूरत है कि scattering हमेशा blue color of light का ज़्यादा होता है because it has the shorter wavelength other than the red light, right? Red light का wavelength ज़्यादा होता है. That's why we say that blue color of light always scatter more than the red light, right? There is a relation between size of scattering particle and wavelength of light, right? जैसा आपका जो scattering of light के लिए हमें क्या चाहिए, एक particle चाहिए होता है, तो वो particle का जो size है और जिस वेव को वो scatter करता है और जिस light ray को वो scatter करता है उसके wavelength के बीच एक relation है. So let us establish that relationship. Let's take relative size of scatterer equal to x, right? And wavelength of light is equal to lambda. So there are two cases arises when x greater than lambda, right? When size of the scatterer is very very greater than the wavelength, then what happens, that when dust particles and water droplets suspended in the atmosphere are much larger than the wavelength range of visible light, scattering happens. As such, the scattered lights also appears white, right? In case of Tyndall effect, we are seeing or observing that in each of the cases we are getting the white light, right? तो मतलब ये आपका incident ray हो गया, this is white light in nature. If the size of the particle is greater than the wavelength of the light, then what happens? इट स्कैटर्स, स्कैटरिंग तो होगा लेकिन यहाँ पर जो लाइट्स स्कैटर होंगे उसका भी कलर क्या होगा, वाइट ही होगा, राइट? यहाँ पर भी आपका जो स्कैटरिंग हो रहा होगा इट्स विल बी योर वाइट. यहाँ पर भी जो लाइट स्कैटर होकर जा रहा है उसका भी कलर क्या होगा, वाइट होगा. इन ईच केसेस विल गेट वाइट कलर ऑफ लाइट, राइट? लेकिन वेन सेकेंड केस एक्स इज लेस देन lambda, x means this is the size of the scatterer, right? Or we can say that जो particle, atmospheric particles है, water droplet हो या dust particle हो, या अगर उनका size अगर छोटा हो गया wavelength of light से, तो क्या होगा? That means when size of scatterer is much less, let nitrogen gas or oxygen gas molecules, we can say give an example of nitrogen gas molecules, or we can say oxygen gas molecules. So in this gas of gas molecules, what happens? These gas molecules are less than the size of the gas molecules are less than wavelength of the light, right? So in this case, what happens? The wavelength, the blue light present in the white light is scattered mainly. The blue light when size of scatter is much less, the blue light present in the white light is scattered mainly, right? यहाँ पर क्या हो रहा था, white light scattered होकर white ही appear हो रहा था, लेकिन यहाँ पर क्या हो जाएगा, blue light ज़्यादा आपका scattered होगा. यहाँ पर white light आएगा लेकिन ये जो scattered होने के बाद आपको यहाँ पर क्या दिखाई देगा, blue light से दिखाई देंगे, ठीक है? So that's all. And now we'll go towards the application of scattering of light.
So here is the application of scattering of light. So in the first point, we will discuss about the blue coloration of the clear sky, right? Sky जब clear होता है तो उसका color हमें blue क्यों दिखाई देता है? That is also due to scattering of light. तो कैसे दिखता है? आइए बच्चों हम discuss करें अभी. So as you see on the screen that the image I have provided in white light. Blue color has smaller wavelength range and in the atmosphere the molecule of air and other fine particles have smaller sizes than the wavelength of visible light, right? मतलब जो आपका visible light है उसमें white है, ठीक है, white color है, white color के अंदर आपका various colors, white color के अंदर आपका various wavelength का light है, ठीक है, deep blue जिसे बताया जाता है, सबसे कम wavelength आपका violet है, फिर इंडिगो, ब्लू, डिफरेंट डिफरेंट कलर्स हैव डिफरेंट डिफरेंट वेवलेंथ. तो जैसे कि इन व्हाइट लाइट ब्लू कलर हैज स्मॉलर वेवलेंथ, ब्लू कलर का वेवलेंथ स्मॉल होता है एज कंपैरिजन टू द एटमॉस्फेरिक मॉलिक्यूल्स ऑफ एयर, राइट. तो क्या होता है, तो इन द एटमॉस्फेयर द मॉलिक्यूल ऑफ एयर एंड अदर फाइन पार्टिकल्स हैव स्मॉलर साइजेस देन द वेवलेंथ ऑफ विजिबल लाइट. इन दिस केस क्या होता है, आपका ब्लू कलर तो सारे डिफरेंट वेवलेंथ ऑफ लाइट का जो अलग अलग कलर होते हैं उनमें से सबसे कम वेवलेंथ किसका होता है, ब्लू लाइट का होता है, ठीक है. उसके भीतर भी ब्लू लाइट से भी और छोटा किसका होता है, साइज, आपका एटमॉस्फेरिक पार्टिकल और स्कैटरर का जो साइज होता है वो ब्लू लाइट का वेवलेंथ से भी छोटा होता है, ठीक है. सो व्हाट हैपेंस, द स्कैटरिंग ऑफ ब्लू लाइट एक्चुअली ज़्यादा होता है, ठीक है. पहले हम बताए रिलेशनशिप बिटवीन साइज ऑफ स्कैटरिंग पार्टिकल एंड वेवलेंथ ऑफ लाइट. वहाँ पर केस था व्हेन एक्स इज वेरी वेरी लेस देन लैम्बडा, दैट मींस व्हेन साइज ऑफ स्कैटरर इज मच लेस देन द स्कैटरिंग लाइट, राइट. तो क्या होता है, वहाँ पर व्हाइट लाइट आप दोगे फिर भी आपका ब्लू लाइट ज़्यादा स्कैटर करेगा, ठीक है. सो हियर ऑल्सो सेम केस, तो इन व्हाइट लाइट ब्लू कलर हैज स्मॉलर वेवलेंथ बट एटमॉस्फेरिक मॉलिक्यूल ऑफ एयर एंड अदर फाइन पार्टिकल्स हैव स्मॉलर साइजेस देन द वेवलेंथ ऑफ विजिबल लाइट. सो ब्लू लाइट इज स्कैटर्ड मोर, राइट. एंड हम अगर ऐसे बता सकते हो कि अगर ब्लू लाइट ही आपका स्कैटर हो रहा है इतना ज़्यादा तो कलर का कंपोजिशन जो व्हाइट लाइट का होता है, सनलाइट का होता है, वो व्हाइट कैसे दिखता है, ठीक है. वहाँ पर वहाँ से तो ब्लू लाइट गायब हो जाना चाहिए, तो कलर चेंज हो जाना चाहिए. बाकी जो सारे लाइट बाकी वेवलेंथ का जो लाइट रे सब आ रहे हैं हमारे के पास आ रहे हैं, ठीक है, एटमॉस्फेयर के अंदर आ रहे हैं, उसका भी कलर चेंज होना चाहिए क्योंकि ब्लू लाइट तो स्कैटर हो गया. लेकिन हमें यहाँ पर नोट करना है कि ओनली अ लिटिल ऑफ द ब्लू लाइट प्रेजेंट इन व्हाइट सनलाइट इज स्कैटर्ड बाय द एटमॉस्फेयर व्हिच मेक्स द स्काई अपीयर ब्लू, ठीक है. तो ब्लू लाइट जो आता है वो सारे के सारे ब्लू लाइट क्या होता है, स्कैटर नहीं होता है, ठीक है. उसमें से थोड़ा थोड़ा कुछ कुछ ब्लू लाइट स्कैटर हो जाते हैं, बाकी सारे जैसे आना होता है स्ट्रेट एटमॉस्फेयर में एंटर करते हैं, ठीक है. So most of the blue light remains behind unscattered due to which the composition of sunlight remains unaltered, right? So यहाँ पर देखने की चीज़ ये है कि अगर अर्थ का एटमोसफियर नहीं होता तो क्या होता, इफ अर्थ हैड नो एटमोसफियर देयर वुड नॉट हैव बीन एनी स्कैटरिंग एंड द स्काई वुड हैव लुक्ड डार्क. दैट्स वाई इन आउटर स्पेस द स्काई लुक्स डार्क एंड ब्लैक बिकॉज देयर इज नो एटमोसफियर कंटेनिंग एयर इन द आउटर स्पेस टू स्कैटर सनलाइट, ठीक है. आउटर स्पेस में जो कुछ एयर पार्टिकल नहीं होते, तो एयर पार्टिकल नहीं होते मतलब देयर इज एब्सेंस ऑफ स्कैटरर, तो स्कैटरिंग करने के लिए वहाँ पर कोई भी मीडियम नहीं होता है, ठीक है. दैट्स वाई क्या होता है, द स्काई द आउटर स्पेस लुक्स डार्क एंड ब्लैक बट इन साइड अर्थ एटमोसफियर द स्काई लुक्स ब्लू ड्यू टू द स्कैटरिंग ऑफ ब्लू लाइट बाई द एयर पार्टिकल्स और डस्ट पार्टिकल्स, राइट. सो another second application is color of sun at sunrise and sunset. Color of sun at sunrise and sunset are also different due to the phenomenon of scattering of light, right. जब आपका sunrise and sunset के जगह sunset होते वक्त आप sun को observe करें तो आपको क्या दिखाई देगा, sun will be looking मोर रेड, राइट. वो आपको लाल दिखाई पड़ेगा, सन अपीयर्स रेड. बट व्हेन सन इज एट नून और इट इज ओवर हेड तो आपको उसको वो क्या दिखाई देता है, द सन
अपियर्स लाइक व्हाइट, राइट, उसको हाइट व्हाइट कलर का दिखाई देता है, लेकिन जब आप सनराइज एंड सनसेट के केस में सन को ऑब्जर्व करो तो उसका कलर हमें रेड दिखाई देता है। तो होता क्या है, सो एज यू कैन सी ऑन द स्क्रीन एट द टाइम ऑफ सनराइज एंड सनसेट द सन इज नियर द होराइजन। यू कैन सी एट द सनराइज एट द लेफ्ट साइड द सन इज एट द होराइजन एंड एट द सनसेट दैट इज राइट साइड सन इज ऑल्सो प्रेजेंट एट होराइजन, राइट। सो द डिस्टेंस बिटवीन द ऑब्जर्वर आई, मतलब हम अगर देख रहे हैं अर्थ के ऊपर खड़े होके तो सन एंड ऑब्जर्वर के भीतर डिस्टेंस क्या होता है, बहुत लार्ज होता है, ठीक है। एट व्हेन सन इज एट होराइजन देन यू कैन से द डिस्टेंस बिटवीन सन एंड द ऑब्जर्वर इज वेरी लार्ज। तो द सन लाइट हैज टू ट्रेवल द ग्रेटेस्ट डिस्टेंस थ्रू द एटमोस्फियर ऑफ द अर्थ बिफोर रीचिंग आवर आई, ठीक है। जैसे ये डिस्टेंस ज्यादा है तो लाइट रे जो सन से आता है उसे ज्यादा ट्रेवल करना पड़ता है हमारे आंख तक आने के लिए, ठीक है। तो डिस्टेंस ज्यादा हो गया तो लाइट को ज्यादा ट्रेवल करना पड़ा तो स्कैटरिंग ऑल्सो ज्यादा होगा, ठीक है। आज ब्लू लाइट हैज शॉर्टर वेव लेंथ, इट्स स्कैटरिंग इज मोर देन द स्कैटरिंग ऑफ रेड लाइट, ठीक है। ब्लू लाइट अगर ज्यादा स्कैटर हो गया, ठीक है, बीच बीच में से ब्लू लाइट गायब होते चले जाते हैं, ठीक है, ओनली रे जाता है कौन, रेड लाइट। तो जब आपके आंख के पास पहुंचता है सनलाइट, ओनली द रेड वेवलेंथ ऑफ लाइट इज रीचिंग योर आई, तो सन कैसे दिखाई देगा, रेड ही दिखाई देगा, क्योंकि वो जो ब्लू लाइट है वो स्कैटर हो जाता है, ठीक है। बट व्हेन द सन इज ओवर हेड और एट नून देन द लाइट कमिंग फ्रॉम द सन हैज टू ट्रेवल रिलेटिवली शॉर्टर डिस्टेंस, राइट। आप देख सकते हो ऑब्जर्वर का पोजिशन से सन का डिस्टेंस बहुत कम है, ठीक है, एट व्हेन एट नून सन इज एट ओवर हेड, राइट। तो क्या होता है, द सन हैज द सनलाइट हैज टू ट्रेवल रिलेटिवली शॉर्टर डिस्टेंस, राइट, थ्रू द एटमोस्फियर टू रीच अस। सो ओनली लिटिल ऑफ ब्लू एंड वायलेट लाइट आर स्कैटर्ड बाई द एटमोस्फेरिक पार्टिकल्स सिंस द लाइट कमिंग फ्रॉम ओवर हेड सन हैज ऑलमोस्ट ऑल इट्स कंपोनेंट कलर्स इन द राइट प्रोपोर्शन दस द सन अपीयर्स व्हाइट, ठीक है। जैसे कि आप सन से लाइट आ रहा है ऑब्जर्वर के पास तो वहां से स्कैटरिंग जो होता है बहुत कम होता है स्कैटरिंग, ठीक है। आज स्कैटरिंग नहीं होता है तो क्या होता है, ऑलमोस्ट ऑल ऑफ इट्स कंपोनेंट ऑफ कलर्स इन द सनलाइट इज हैविंग राइट प्रोपोर्शन, राइट, अपने अपने प्रोपोर्शन में उतना ही कलर वो लेकर आता है हमारे आंख के पास, तो क्या होता है, द सन अपीयर्स व्हाइट, राइट। अनदर एप्लीकेशन इज डेंजर सिग्नल्स आर ऑफ रेड कलर, व्हाई द डेंजर सिग्नल्स आर ऑफ रेड कलर्स। हमें पता चल गया कि डेंजर सिग्नल आर ऑफ रेड कलर, जैसे कि हमने अभी पढ़ा कि जिसका स्कैटरिंग ज्यादा होता है वो ज्यादा दूर तक ट्रैवल नहीं कर पाता, ठीक है। सो एज वी नो रेड कलर सफरिंग लीस्ट स्कैटरिंग रिमेन्स कन्फाइंड अराउंड द सिग्नल व्हिच इन टर्न इल्यूमिनेट्स द सिग्नल सिग्निफिकेंटली, राइट। दस द डेंजर सिग्नल्स कैन बी सीन फ्रॉम वेरी फार ऑफ डिस्टेंसेस। अगर ब्लू कलर होता है तो क्या होता है, उसका स्कैटरिंग ज्यादा होता है, तो अगर कोई भी ऑब्जेक्ट डिस्टेंस में है, ठीक है, ऑब्जर्वर अगर डिस्टेंस में है तो उसे ब्लू कलर ज्यादा ठीक से दिखाई नहीं देगा क्योंकि उसका स्कैटरिंग ज्यादा हो जाता है, मतलब बीच बीच से ऑब्जर्वर के पास आते आते वो बीच बीच से गायब हो जाएगा। लेकिन रेड लाइट का स्कैटरिंग सबसे कम होता है तो उतना उसका इंटेंसिटी उतना ही रहेगा, लगभग उतना ही रहेगा जब जब वो सोर्स से निकलकर ऑब्जर्वर के पास जा रहा है, ठीक है। तो हमारे आंख के पास आते वक्त रेड लाइट हमको बहुत क्लियरली विजिबल दिखाई देता, ठीक है। दस द डेंजर सिग्नल्स कैन बी सीन फ्रॉम वेरी फार ऑफ डिस्टेंसेस एंड रेड सिग्नल्स आर विजिबल इवन दो द स्मोक और फॉग, ठीक है, मतलब अगर फॉग हो जाए, ठीक है, और स्मोक आ जाए, ठीक है, सिग्नल के आगे, तो रेड सिग्नल फिर भी आपको दिखाई देगा ड्यू टू द लेस स्कैटरिंग, राइट। सो दिस इज द रीजन व्हाई डेंजर सिग्नल्स आर मेड अप ऑफ रेड कलर्स। सो स्टूडेंट्स आई होप यू हैव ऑल अंडरस्टूड द कॉन्सेप्ट्स, दैट्स ऑल फॉर टुडे, हैव ए नाइस डे।